है ब्रजेश यादव। रेला में मेरा आयुर्वेदिक दवा दुकान है, पलामू आयुर्वेदिक के नाम से, सेंट्रल बैंक के सामने। मैं आप लोग को बता दूं कि एक हम लोग पेशेंट से मिलने आए हैं। 1 दिसंबर 2021 से हम लोग दवा चला रहे हैं और इनका रिजल्ट काफ़ी बेहतर है, क्योंकि ये हर जगह से इलाज करा के थक चुके थे। लास्ट में भेलोर से आए, जब डॉक्टर साहब हाथ उठा दिए थे तो हम लोगों ने इनका दवा चलाया। दवा में वीट बार्ली ग्रास है, पिडांत सिरप है, यकृत जीत सिरप है और 2 कैप्सूल है। ये चलाने के बाद काफ़ी अच्छा महसूस कर रहे हैं। और ये पहले बेड रेस्ट में ही थे, उठ नहीं पाते थे, लोग उठाते थे पकड़ करके, लेकिन अब अपने से उठ जा रहे हैं। अब एक्टिविटी बहुत अच्छा है। अब डायरेक्ट इनसे माता जी से जानना चाहेंगे, ये अपने जुबान से ही बताएंगे। माता जी, आपको प्रॉब्लम क्या था, कब से दवा चल रहा है, कितना दिन चला और अभी कैसा फील कर रहे हैं, बताइए। अभी ठीक है। जब हमार दवाई आयुर्वेदिक चल ना थोड़ा सब सा ठीक जोर है। से बोलिए। आयुर्वेदिक दवाई चल रहला से हमरा अब ठीक हिया। पहले घूरे नहीं पात रही, भिलोर से चलेली घूर के, डॉक्टर हमारा जवाब दे देना कि नहीं ठीक होंगे। जब वहाँ से हमारे रहला दवाई चले लगा एक दिन, तो अपने से उठे लगली, अपने से खाना खाए लगली। लाठी के सहारे से अंदर से बाहर हो जाती, 2 आदमी धर के निकालत बड़ा। उससे अच्छा हम हिया, हमारे से दवाई चलत बा हमरा तो। लगभग कितना दिन आप बेड पे थे? बेड में 6 महीना। 6 महीना बेड पे थे। हाँ, भेलोर जाने से पहले भी कहीं इलाज कराए होंगे आप? करैले ही। फिर खरसोता करौली, संगबरिया करौली, डाल्टनगंज करौली, छतरपुर करौली, कहूँ नहीं सुनवाई हुई। तब अंत में तो भिलोर गई, भिलोर जवाब हो गई कि एकदम मुड़ गया, कागज तरह नहीं सुनेगा। वहाँ से हम जा गई वहाँ सैला पर, तो बाबू हमार पता कैलन, तो रहना से हमार दवाई चलत बा बेगदी वाला, उ हमरा ठीक बा। हम हाँ। ओकरा से खाना खाए लगली, चले लगली। लाठी के सहारा से अंदर से बाहर हो जाती, दूर का धर करा देती। आप लोगों को बता दूं, इनका कमर का नस दब गया था, जिसकी वजह से डॉक्टर साहब हाथ उठा दिए थे। हाँ, और सीधा सीधा बोले थे कि अब इनको सेवा की ज़रूरत है, इलाज की ज़रूरत नहीं है। हाँ, लेकिन ये हार नहीं माने, हम लोग से मिले और हम लोग दवा चलाए। और दवा जैसा कि आप लोग देख पा रहे हैं, और इसी का नतीजा है कि आज ये रोड पे चल रहे हैं। और जब भी हम लोग इनसे मिलने आते हैं, 10-15 दिन में एक बार ज़रूर आ जाते हैं। थोड़ा सा बोल के बताइए क्या क्या चीज़ है। ये बीट बार्ली ग्रास जूस है, एक ये पिडांत जूस है, एक यकृत जीत सिरप है, और इसमें एक पिडांत का कैप्सूल है, जो पिडांत सिरप और पिडांत कैप्सूल दोनों चलाते हैं।